हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। हम भी बहुत अच्छे हैं, स्वस्थ हैं, मस्त हैं। आप लोग अपने जीवन में यूं ही आगे बढ़ते रहें, तरक्की करते रहें। भोलेनाथ से यही कामना करते हैं। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव। देखिए, आज हम गए थे मार्केट बच्चों की दवा लाने, तो हम बनवाने लगे इब्रो, क्योंकि हमारे भाई की शादी पड़ी हुई है तो वहाँ भी जाना है। हम कहे दोबारा कौन मार्केट आएगा, तो बनवाते चले। यहाँ आ गए, ये दीदी के यहाँ हम पहली बार आए हैं, लेकिन इब्रो अभी अच्छा बनाई थी और हम लोग फ्रेंड भी हो गए हैं। ऐसा नहीं लग रहा था कि हम लोग पहली बार मिल रहे हैं, ऐसे लग रहा था कि हम लोग कई बार मिले हैं। इनका स्वभाव बहुत अच्छा है। अब हम लोग फ्रेंड भी हो गए हैं। अब इनके यहाँ हमेशा जाया करेंगे, क्योंकि अभी तक हम दूर जाते थे, लेकिन अब इनका हमारे घर से पास में ही इनका दुकान है, ज़्यादा दूरी पे नहीं है। उसके बाद हम आ गए घर। देखिए, हम धुलने लगे गाड़ी की। आज 2 महीने से गाड़ी नहीं धुले हुए थे, तो इसकी आज हो रही है धुलाई। देखिए हम कैसे धुल रहे हैं। हमसे धुलना तो आता नहीं, लेकिन हमसे जैसे बनता है वैसे धुल दे रहे हैं। ये देखिए, उसके बाद हम आ गए बच्चों के लिए अप्पे बनाने लगे, क्योंकि बच्चे को हुई है जुकाम से, खांसी आ रही है, तो खाना आज खाए नहीं हैं। अप्पे के लिए जिद कर रहे थे, तो हम कहे अच्छा चलो बना देते हैं। इसमें हरी सब्जियां हम ज़्यादा डाले हुए हैं। ये देखिए, हम गाजर छीले हैं। गाजर इसमें घस के डालते हैं कि पतला हो जाता है। गाजर और शिमला मिर्च, प्याज और टमाटर, इसको काट के हम इसमें मिक्स कर दे रहे हैं। अब इसको हम मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद इसको चलेंगे इसको हम आधा घंटे के लिए रख देंगे कि बढ़िया से फूल जाए। जब से ये फूल रहा है तब से हम इसके लिए बनाएंगे चटनी। ये देखिए, यहाँ पे आ गए, हम चटनी पीसने जा रहे हैं। टमाटर की चटनी, टमाटर और धनिया की चटनी बनाने लगे की चटनी बना दें। ये देखिए, चटनी भी मेरा पीस भी गया है। यहाँ आ गए बनाने के लिए। इसमें हम डाल रहे हैं तेल। क्या है, बच्चों को बहुत जुकाम हो गई है, खांसी आ रही है, खाना तो आज बिल्कुल नहीं खाए हुए हैं, तो हम कहे बना देते हैं। थोड़ा थोड़ा ही तेल डाल के बनाएंगे, क्योंकि खांसी आ रही। दवा भी खा रहे हैं, लेकिन बहुत जिद करते हैं, मानते भी नहीं हैं। हम कहे बना देते हैं, खा लें। क्या करें, बच्चे हैं तो जिद ही बहुत करते हैं। ये देखिए, अब हम सारे खाने इसमें भर देंगे। ये देखिए, सारे में डाल दिए हैं। अब इसको हम ढक कर रख देंगे। इधर हम चाय भी बना रहे थे, क्योंकि चाय वो लोग पी लें तो कोचिंग चले जाएं। ये देखिए, इधर पक गया है। देखिए, अच्छी तरह से पक गया है। ये अंदर तक बिल्कुल पक गया हुआ है। अब बच्चे इसको खाएंगे चटनी के साथ। ये देखिए, निकाल कर चटनी लगाकर हम दे देंगे, दोनों लोग खा लेंगे। खाने के बाद चाय पी के उसके बाद चले जाएंगे कोचिंग। यहाँ पे आ गए, हम गाजर लाए थे तो उसको धुल रहे हैं। ये खा पी के चले गए बच्चे, तो हम इसको धुल रहे हैं। यहाँ पे देखिए, हमारी जेठानी की लड़की आई हुई है। उनकी बहन की विदाई थी, तो हमको वो खाजा और लड्डू देने आई थी। ये देखिए, एक खाजा और एक लड्डू दिए हैं।
हमारे यहाँ लड़की की विदाई में ये देते हैं। ये हमारे यहाँ रीत रिवाज है ये देने के लिए, लड्डू और खाजा, 1 टिप लड्डू और 1 टिप खाजा। जिसके पास 2 है 2 देते हैं, नहीं तो 1 टिप लड्डू देते हैं, 1 टिप खाजा देते हैं। उसके बाद देखिए हम यहाँ पे बच्चे बहुत बिखेरे हुए थे तो हम इसको समेट रहे हैं, समेट कर रख दें। ये देखिए हमारी सासू माँ हमारे लिए मेला गई थी तो हमारे लिए बिंदी लाई थी, तो हम ऐसे रख दिए थे। अब इसको हम अच्छे से रख देंगे। देखिए कितनी अच्छी अच्छी बिंदी है। ये देखिए 12 पत्ते लगे हुए हैं। हमारी सासू माँ हमारे लिए लाई थी मेला से, तो इसको हम समेट के रख दे रहे हैं अच्छे से। अब देखिए रात का समय हो गया है। देखिए सुबह हम दाल बनाए थे, बच्चे भी नहीं खाए थे। शाम को हम कुछ नहीं बनाए थे, बस यही दाल को फ्राई कर दिए थे और हम लोग खा लिए थे। उसके बाद हम ये नाटक देखते हैं, शाम को 7:30 बजे आता है ये नाटक। हमको बहुत अच्छा लगता है, हम भी देखते हैं, हमारी सासू माँ भी देखती हैं ये नाटक, उनको भी बहुत पसंद आया है। जब 7:30 बजेगा तो ज़रूर आ जाएंगी, अपना देखेंगी। देखने के बाद हम आ गए। देखिए दवा लाए थे तो इन लोगों को दवा दे रहे हैं खाने के लिए। बहुत ज़्यादा खांसी आ रही थी और जुकाम भी हुआ है, जुकाम से ही खांसी आ रही है। अब इन लोगों को तेल लगा दें तब सोएं, क्योंकि रात में तेल लगा देते हैं तो इन लोगों को भी अच्छा लगता है। हमेशा से लगाते हैं ना तो रात में लगा देते हैं। हमारे ब्लॉग आप लोगों को कैसे लगा? अगर अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। जय श्री राम। हर